हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अगर आपको भी सर्दी, खांसी और ज़ुकाम है तो मैं 2 घरेलू उपाय बताऊंगी जिसे लेकर आप 3 दिन में ही अपनी सर्दी, खांसी और ज़ुकाम को ठीक कर सकते हैं। मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बदलते मौसम के साथ साथ सर्दी, खांसी, ज़ुकाम होना नॉर्मल है। इसे डॉक्टर को ना दिखाकर आप घरेलू उपाय कीजिए तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। पहला घरेलू उपाय है, आपको 2 काली मिर्च लेनी है। सेकंड, आपको उसमें धनिया डालना है 1 चम्मच। थर्ड, आपको मुलेठी का पाउडर होता है वो आधा चम्मच डालना है। फोर्थ, आपको 5 तुलसी के पत्ते लेने हैं और फिर डालना है। पांचवी, चाय पत्ती का जो पाउडर होता है आपको आधा चम्मच वो डालना है। और इन सभी सामग्री को मिलाकर 1 ग्लास पानी को आधा ग्लास पानी होने तक उबालना है। फिर उनको बनाकर आपको रख लेना है और दिन में 3 बार थोड़ा थोड़ा करके लेना है। दूसरा मैं उपाय बताती हूँ, अदरक का पेस्ट करके थोड़ा सा और उसमें शहद मिला के आपको सुबह और शाम उसका सेवन करना है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए।